तो हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आज के को न्यू ब्लॉग में। तो पीछे ये जो अपना लाइनर लगा है A+ का, ये है PLA 1226। ये अपना PLA 1226 है। इसमें मतलब 4 HF, 2 स्पीकर एंड 2 प्रेशर मीट वाला कंप्लीट है टोटल। तो ये 2 बॉक्स जा रहे हैं अपने नरसिंहपुर करेली साइड में। तो भैया लोग लेने के लिए आए हैं। थोड़ी देर में उसका साउंड चेक करेंगे हम लोग, और अभी हम DSP वगैरह सेट करने के लिए थोड़ा सा रुके हुए हैं। थोड़ी देर में करते हैं साउंड चेक। बने रहिएगा ब्लॉग में और हेडफोन यूज़ किएगा। और मैं इसको कोशिश करूँगा कि भाई यहाँ से लॉन्ग में जाके आपको दिखाऊँ। तो भाई हम लोग अभी साउंड चेक कंप्लीट कर चुके हैं। साउंड चेक आपको कैसा लगा भैया से पूछते हैं। आपको कैसा लगा भैया? ये एक नंबर था। एक नंबर लगा। जो वीडियो देख के आए थे उसके हिसाब से मेरे को एक नंबर लगा। एक नंबर लगा। कहाँ से आए आप लोग? हम लोग आए करेली जिला नरसिंहपुर। हाँ। नरसिंहपुर से ना। हाँ। साउंड का क्या नाम है भैया आपका? CK ऑडियो। CK ऑडियो। अब क्या क्या करोगे आप? कल का बता दो क्या करोगे? तेल का तूफान आएगा अब तो करेली। तूफान आएगा। हाँ। तो भाई लोग आपको साउंड चेक कैसा लगा है? एक नंबर। आप लोग भी कमेंट करना, और इसी तरह की वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। तो फिलहाल रात के करीब 10 बज चुके हैं, 10:30 बज चुके हैं। तो अभी हमने नॉर्मली चेक कराया। थोड़ी देर पहले मैंने जो है अपना खुद के DSP से चेक कराया था। उसके बाद इनको नया DSP दिया। तो उसके लिए लैपटॉप लेने गया था, तो थोड़ा सा टाइम लग गया। फिर अभी DSP वगैरह सेट करके हम लोग फिर से चेक कराए हैं। तो मिलते हैं किसी अब नेक्स्ट वीडियो में।